بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. وقال الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں دوستو، اللہ تعالیٰ کے خوبصورت ناموں میں ایک نام ہے الصبور. الصبور اس ذات کو کہتے ہیں جو بہت برداشت کرنے والا، اپنے بندوں کی نافرمانیوں کو برداشت کرنے والا، اپنے بندوں کے گناہوں کو برداشت کرنے والا. سوچیں اللہ تعالیٰ کتنے برداشت کرنے والے ہیں. اللہ کی بنائی ہوئی زمین ہے، اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں، سر سے لے کر پیر تک اللہ کی نعمتوں میں بندہ ڈوبا ہوا ہے. ان نعمتوں کے ذریعے بندہ اللہ کو ناراض کرتا ہے. ہمارا کوئی اگر ماتحت ہے، اگر ہماری وہ بات نہیں سنے تو ہمیں کتنا غصہ آتا ہے. ایک مینیجر ہونے کے لحاظ سے دو تین مرتبہ اس طرح دیکھو تو فائر کر دیتا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَلَوْ يُعَاقِبُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہر انسان کے گناہوں کو پکڑنے لگے تو زمین پر کوئی باقی نہ رہے. بہت برداشت کرنے والے ہیں اللہ. کیوں برداشت کرتے ہیں؟ آدمی بعض مرتبہ برداشت کرتا ہے مجبور ہو کر، کچھ نہیں کر سکتا، اس کے پاس کوئی سیکنڈ آپشن نہیں ہے، کمزور ہے، برداشت کر کے چلا جاتا. اللہ تعالیٰ قادر مطلق، اللہ تعالیٰ بڑی قدرت والے، بڑی کبریائی والے. اللہ اپنے بندوں کو اس لیے برداشت کرتے ہیں کہ اللہ اپنے بندوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. اس کی برداشت اس لیے ہے، وہ مہلت اس لیے دیتا ہے کہ وہ معاف کر کے بندے معافی مانگ لیں، آگے چل کر وہ اسے معافی مانگے. اسی لیے اللہ کے ناموں میں یہ نام ہے الصبور، برداشت کرنے والا، بہت برداشت کرنے والا. صبر کہتے ہیں برداشت، لیکن صبور جیسے شکور، شکور کہتے ہیں بہت ہی قدردان، بہت ہی قدر کرنے والا، اسی طرح بہت ہی برداشت کرنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفت ہے کہ اپنے بندوں کی ایک ایک چیز کو برداشت کرتا ہے. ابھی جو مبارک مہینہ ہم سے گزرا ہے، اس مہینے کا ایک نام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا شہر الصبر. یہ برداشت کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے، صبر برداشت. اللہ تعالیٰ کی یہ صفت کا ہم سے تقاضا کیا ہے؟ یہ رمضان مبارک جو ابھی ہم سے گزرا، اس میں جو ہماری تربیت ہوئی ہے، اس کا کیا تقاضا ہے؟ صبر کے معنی ہیں برداشت کرنا، جمنا. کس چیز پر؟ اللہ کے حکموں پر اپنے نفس کو جمانا، اللہ کے حکموں پر اپنی طبیعت کو جمانا. ماحول جیسا بھی ہو، حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، کسی حال سے، کسی ماحول سے متاثر ہو رہے، اللہ کے حکم پر اپنے نفس کو، حالانکہ اس نفس کو وہ چیزیں ناگوار لگتی ہیں، پھر بھی جمانا. کیونکہ انسان کا جو نفس ہے، اس کا مزاج کیا ہے، وہ عام سیٹ پر جانا چاہتا ہے ہمیشہ. یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کا جملہ قرآن پاک میں نقل کیا وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. میں اپنے نفس کے بارے میں کوئی بات برات نہیں کرتا کہ میرا نفس بہت پاک ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ معصوم.
जहरीन कदर पैदा कर उनका है। तो इसीलिए अल्लाह को जो है ना बंदों की ये अदाएं पसंद है, ये जुमले की भी मैं बहुत नेक हूं, मैं बहुत पाक हूं, फला तुज़क्कू अन्फुसक। कितना ही बंदा अल्लाह का अल्लाह ताला उसे अमल की तौफीक दे दे, इबादत में आगे बढ़ा दे, वो अपने आप को पाकबाज ना समझे, अपने आप को अपने जहन में ख्याल पैदा नहीं करना कि मैं बहुत नेक हूं। नेक बनना असल है, नेक सोचना असल नहीं है। आदमी नेक बने लेकिन जब अपने आप को नेक सोचने लगे ये अल्लाह ताला करे, क्यों? इसलिए कि वो चीज उसे नुकसान पहुंचाती है। तो फला तुज़क्कू अन्फुसक, अपने आप को पाकबाज मत करो। तो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम पे इल्ला के वमा उबरदी नफ्सी इन्ना नफ्सा लअम्मारतु बिस्सू, कि इंसान का नफ्स तो बुराई की दावत देता है, वो हमेशा उसका मिजाज है। तो उसको वहां से काबू करके उसको अल्लाह के हुक्म पर जमाना, उसे नागवार लगेगा, उसे तबीयत के खिलाफ लगेगी चीजें, लेकिन क्या है जमाना। जब इसीलिए इतना ईमान आदमी में हो कि कोई बात अल्लाह का हुक्म सामने आए वो बात नफ्स को भी गिरा लगे नागवार लगे, नहीं ये अल्लाह का हुक्म है इस पर मुझे जमना। और इसी तरह जमना सब्र अनिल मासिया, गुनाहों गुनाह नाफरमानियां हैं, नाफरमानियों में अल्लाह ताला ने इम्तिहान के तौर पर जितने गुनाह हैं उनको खूबसूरत कर दिया, मुजय्यन कर दिया। जितनी मुहर्रमात हैं, जितने हराम चीजें हैं वो डेकोरेट, वो मुजय्यन क्यों है? वो इम्तिहान के तौर पर कि कहीं उस चीज को देखकर बंदा पिसलेगा तो नहीं, क्योंकि दुनिया इम्तिहान की जगह है। तो अल्लाह का हुक्म समझ कर भी अल्लाह को नाराज करने वाली चीज है, मुझे अपने आप को इससे बचाना है। जैसे रमजान ने अपने आप को गुनाहों से बचाया, रमजान मुबारक में अपने आप को नेकियों पर जमाए, बर्दाश्त करते रहे, भूख लगती प्यास लगती लेकिन खाने पीने से, तबीयत में कोई गुनाह की बात आती तो रमजान मुबारक है इतनी साई अपने आप से कहते थे मैं रोजे से हूं, मैं तो रोजे से हूं, ये अपने आप को समझाया करते थे। तो यही तरबियत यही तकाजा हमें रमजान मुबारक के बाद भी हम सब से है। इसीलिए हजरात मुफस्सिरीन ने कुरान पाक में सब्र की जो आयात हैं उसकी तशरीह उसका खुलासा तीन बातों से किए। एक बात क्या है, अल्लाह के हुक्म को पूरा करना चाहे कितनी ही तबीयत पर नफ्स पर वो बात नागवारी हो उसके लिए जमना, और अल्लाह की नाफरमानियों से अपने आप को बचाना रोकना चाहे उसके अंदर कितनी ही क्या है वो चीज कितनी खुशनुमा लगती है कितनी भरी लगती है। जहर जो है अगर कितना ही खूबसूरत कितना ही बेहतर आदमी बचे। और तीसरी जो चीज है अपने आपस में एक दूसरे की बर्दाश्त करना, आपस में एक दूसरे के मसाइब पर बर्दाश्त करना, नागवारियों पर बर्दाश्त करना। तो इसीलिए रमजान मुबारक रुखसत हुआ, सब्र का महीना रुखसत हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं कि सब रुखसत हो गया, हम इस चीज को सोचें। इसीलिए अल्लाह ताला के नामों में एक नाम है अस-सबूर, बहुत बर्दाश्त करने वाला, बहुत ही बर्दाश्त करने वाला। वो इसलिए बर्दाश्त करता है कि अपने बंदों को मौका देना चाहता है तौबा करने, माफ करना चाहता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को बहुत दरगुजर करना चाहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में फरमाया, एक दुआ है, अल्लाहुम्मा जअलनी शकूरा वजअलनी सबूरा। कितनी खूबसूरत दुआ दे दी, अल्लाहुम्मा जअलनी शकूरा, ऐ अल्लाह मुझे सबसे ज्यादा शुक्र करने वाला बना दे, तेरी एक नेमत को देखकर शुक्र अदा करो, जबान से शुक्र दिल से शुक्र, और अल्लाह ने जो नेमत दी है उस नेमत के जरिए अल्लाह को राजी करो। एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तगफिरुका लिन्निअमि अल्लती तक़व्वैतु बिहा अला मासियती, ऐ अल्लाह मैं माफी चाहता हूं आपसे उस गुनाह की, जो नेमतें आपने दी मैंने उस नेमत से आपको नाराज किया।
नेमतें अल्लाह ने दी है अल्लाह को खुश करने के लिए, लेकिन उस नेमत को मैंने तकव्वैतु बिहा अला मासियती, मैंने नाफरमानी में उसको इस्तेमाल करके तुझे नाराज कर दिया, ऐ अल्लाह मैं माफी चाहता हूं। तो जिस तरह शुक्र के तीन तकाजे हैं, इसी तरह सब्र के भी तीन तकाजे हैं। ऐ अल्लाह मुझे सबसे ज्यादा शुक्र गुजार बना, ऐ अल्लाह मुझे बर्दाश्त करने वाला बना। बर्दाश्त क्या है? असल में अल्लाह से आफियत बंदा तलब करे। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया, कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युद दुआ अफ़ल, सबसे बेहतरीन दुआ कौन सी है? आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल आफिया, अल्लाह से माफी तलब करो, आफियत तलब करो। चले दूसरे दिन फिर आए और आकर उन्होंने पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल दुआ क्या है? आपने फरमाया अल्लाह से माफी तलब करो और आफियत तलब करो। माफी कहते हैं अल्लाह मुझे माफ कर दे, आफियत कहते हैं अल्लाह परेशानियों से आजमाइशों से बचा के रख, मुसीबतों से बचा के रख, आने वाली परेशानियां पता नहीं कैसी कैसी अल्लाह उससे बचा के रख, मेरे दीन को, मेरे जिस्म को, मेरे सेहत को, मेरी जान और माल को, मेरे घर वालों को अल्लाह पर हिफाजत में रख, इसको कहते हैं आफियत। तीसरे दिन फिर वो सहाबी आए और फिर तीसरे दिन वही सवाल किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह को बंदे की सबसे बेहतरीन दुआ कौन सी पसंद है? अल्लाह को बंदे की सबसे बेहतरीन दुआओं में यह दुआ पसंद है कि बंदा अल्लाह से आफियत और माफी तलब करे। हम जितनी दुआएं करते हैं ना, उसमें अल्लाह को कौन सी दुआ पसंद है? सोचिए अल्लाह को क्या पसंद है? वैसे तो दुआ अल्लाह को पसंद है, दुआ मांगने वाला पसंद है, लेकिन दुआओं में सबसे बेहतरीन दुआ अल्लाह को जो पसंद है, बंदा हाथ उठाकर माफी मांगे और उसके बाद अल्लाह से आफियत तलब करे। इसलिए दोस्तों के मैं आज ये कर रहा था कि सबूर बर्दाश्त, बर्दाश्त का मतलब क्या है, उसकी जिद क्या है, आपे से बाहर हो जाना कि आदमी गुस्से में आ जाए। इसीलिए हदीस पाक में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स गुस्से गुस्से पर काबू पाए, मन कदमा गैबा, कदम कहते हैं घूट पी लेना, गुस्से का घूट पी ले, बर्दाश्त कर ले, आखिर गुस्से को बर्दाश्त कर ले, गुस्से का घूट पी ले, अल्लाह ताला उसके दिल को ईमान से भर दे, अल्लाह उसके अमला अल्लाह कल्बहु, अल्लाह उसके दिल को ईमान से भर दे। किस पर? क्या भी बर्दाश्त करे, क्या भी सब्र करे। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और सामने बैठ गए, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इस्लाम क्या है बताइए, इस्लाम के बारे में पूछना चाहता हूं। आपने फरमाया इस्लाम ये है कि अच्छे अखलाक से पेश आओ। वो सहाबी उठकर दाएं तरफ आ गए और आकर कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल इस्लाम, इस्लाम क्या चीज है? आपने उनको देखा फरमाया अच्छे अखलाक। फिर वो सहाबी वहां से उठकर बाएं तरफ आए और वो फिर पूछा मल इस्लाम, आपने फरमाया अच्छे अखलाक। फिर वो सहाबी पीछे बैठे तो आपने उनका हाथ पकड़कर सामने बिठाया, फरमाया ला तहज़र, एक काम करो बर्दाश्त करो, गुस्से को नाफिज न करो। बंदा जब इस हदीस को, इस नसीहत को अगर अमल कर ले अपनी जिंदगी में, अपने घर के अंदर, अपने माहौल के अंदर, जबान और दिल के बड़े बड़े गुनाहों से वो महफूज हो जाता है, क्योंकि बड़े बड़े जो गुनाह हैं वो जबान और दिल से मुताल्लिक, वो गुस्से से मुताल्लिक। जरा देखिए जब बंदा गुस्सा आना तो इंसान की फितरत में अल्लाह ने रखा है और आता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानते हो गुस्से के इत्तेबार से सबसे बेहतरीन आदमी कौन है? फरमाया सबसे बेहतरीन वो आदमी है किसी बात पर गुस्सा देर से आए और जल्द गुस्सा हो जाए, जल्द से जल्द। कैसे? क्या कैसे गुस्से को काबू पाए? अभी सोचे ना, गुस्सा कैसे कंट्रोल में करे, कैसे उस चीज को। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी बेहतरीन तरबियत की है, छोटी छोटी बातों को बर्दाश्त करना सीखे, छोटी छोटी बात,
ये बात हमारे जहनों में आ सकती है कि बंदा धीरे धीरे जब वर्कआउट करता है उसकी उसकी सेहत बनती है, उसके मसल्स बनते हैं, उसकी जसामत बनती है धीरे धीरे। तो कोई भी खूबी अपने अंदर लानी है छोटी छोटी चीजों को। सब चीजें बर्दाश्त है, गलत बात में बर्दाश्त है, सब चीजें सही है, लेकिन गलत बात तो मेरे अंदर बर्दाश्त ही नहीं। तो फिर अगर गलत बात बर्दाश्त नहीं तो फिर किस बात की बर्दाश्त है? क्या अच्छे बातों को बर्दाश्त करें? बर्दाश्त तो गलत बातों की होती है। अभी कहते ना मुझे तो गलत बात बर्दाश्त नहीं है, गलत बात बर्दाश्त नहीं है तो फिर किस बात की बर्दाश्त कुछ? इस्लाम के अंदर अगर बर्दाश्त के चैप्टर को हटा दें, बल्कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी नबूवत वाली माशरत का जो चैप्टर है उसकी बुनियाद बर्दाश्त है। अगर आप उसको हटा दें तो बस क्या है? सीधे अल्लाह के नामों में नाम है अस्सबूर, बहुत बर्दाश्त करने वाला। ये खुल्क ये अखलाक अल्लाह अपने बंदों में देखना चाहते हैं। मेरे बंदे जमे, उनका नफ्स तकाजा करता है नागवारियों पर चलने का, उनका नफ्स उन्हें रॉन्ग साइड लेके जाना चाहता है। नहीं, मुझे जमना है रमजान मुबारक पर, अपनी तिलावत पर, अपनी नमाजों पर, अपने आमाल पर मुझे जमकर अल्लाह को बताना है। अल्लाह में जम के दिखाऊंगा ये अल्लाह को पसंद है। कैसे जमेंगे? हदीस ने उसका इलाज बताया। इलाज ये है, थोड़ा थोड़ा करो, रोजाना करो, तो उस चीज पर जम जाएंगे आप। जो आदमी जोश में जाता है वो थक जाता है, जो आदमी सुस्त चलता है वो पहुंचता ही नहीं। इसीलिए हमारी इस उम्मत का नाम उम्मते वसता है। उम्मते उम्मते वसता के माने ये दरमियानी चाल चलने वाली उम्मत। जो दरमियानी चाल चला वो मंजिल तक पहुंचा। हमें तो मंजिल तक पहुंचना है, उसके लिए दरमियानी चाल है। नमाज का एहतमाम हो, तिलावत का एहतमाम हो, तस्बीहात का एहतमाम हो, अपने स्केड्यूल में अपने रोजाना के मामूलात में एक चीज को ला लें। कितना मैं कर सकता हूं? मैं कितना एक पेज कुरान पाक का मैं पढ़ सकता हूं? बस एक पेज का महीने में उसको जो है डबल कर। इसीलिए हदीस में आता है सहाबी आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है? फरमाया जानते हो अल्लाह को पसंदीदा अमल कौन सा है? अहब्बुल अमाली इलल्लाह, अल्लाह को सबसे बेहतरीन पसंदीदा अमल वो है अदवामुहा व इन पंदा, जो अमल पाबंदी से किया जाए, हमेशा किया जाए, अगर चाहे थोड़ा ही गुना, थोड़ा एक कुरान पाक का एक पेज नहीं कर सकते, आगे सुन ले 10 मिनट कुरान पाक बैठ के सुन ले, दुआ एक 2 मिनट की दुआ हो। ये नहीं समझना कि दुआओं का महीना रुसत हो गया, तिलावत का महीना रुसत हो गया, अमल का महीना रुसत नहीं। इस्लाम कोई प्रोग्राम नहीं, इस्लाम कोई प्रोग्राम नहीं है कि भाई एक प्रोग्राम है कि हफ्ते में एक मरतबा, साल में एक मरतबा एक प्रोग्राम पेश करना है फिर खत्म नहीं। एक तरबियत, वो तरबियत क्या है कि हमें इस अमल में दवाम लाना है, इस अमल को हमें इसीलिए रमजान तरबियत के लिए अल्लाह ने दिया था। तरबियत क्या है? मैं गुज़श्ता साल से इस साल में अपने अमल में आगे बढ़ू। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की कितनी बेहतरीन हिकमत वाली बात देखिए, मा नदिमतु अला शैइन नदमी तलअत अलैहि शम्स व ग़रबत अलैहि शम्स व नक़सत फीहि अजरी। मुझे सबसे ज्यादा अफसोस किस बात पर हुआ जानते हो? ये अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमा रहे, मुझे जिंदगी में सबसे ज्यादा अफसोस इस बात पर हुआ कि मेरी जिंदगी में अल्लाह ने एक दिन दिया, एक दिन मेरी जिंदगी में आया और वह दिन मुझसे रुखसत हो गया, लेकिन मेरे अमल में, मेरे अल्लाह से ताल्लुक में, मेरी आखिरत की फिक्र में तरक्की नहीं हुई। मुझे उस पर बहुत अफसोस हुआ। तरक्की थोड़ा एक एक जर्रा बराबर तरक्की, आदमी सोचे। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के यहां तक फरमाते हैं जो असर की नमाज की कैफियत है वो मगरिब में उससे ज्यादा हुई। सिर्फ दोस्तों के रमजान गुज़श्ता रमजान कभी जो रुख़सत हुआ, इस रमजान मुबारक से लेकर
हमें जो है अब आने वाली हमारे अंदर तरक्की हो, मैं अपने अपना जायजा दू तो उसका इलाज क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ जो है ना बेहतरीन मुरब्बी है आपका। आपने क्या फरमाया, आना लकुम बिमंजिलतिल वालिद, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप की तरह। एक बाप अपने बेटे को किस तरह समझाता है, आपने उम्मत को समझाया चलाया। आप बेहतरीन मुरब्बी हैं, आप बेहतरीन मुअल्लिम हैं। मैंने कहा देखो अपनी जिंदगी में तरक्की चाहते हो, अपनी जिंदगी की तरबियत चाहते हो, अमल मुख्तसर करो, हमेशा से करो, दरमियानी चाल चलो, तुम इत्तेदाल वाली उम्मत हो, अब तुम जो है मंजिल तक पहुंच जाओगे, अल्लाह पहुंचा देंगे उम्मतन वसता। लेकिन कैसे होगा, मुझे जानना है इस पर। बस हालात आएंगे करते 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 एक दिन ऐसा आएगा उस अमल से बंदा हटने वाले हालात आएंगे। हर दिन नहीं आएंगे वो। एक चीज मिसाल के तौर पर कुरान पाक मुझे पढ़ना है, एक आदमी रोजाना एक पेज पढ़ता रहा पढ़ता रहा, एक दिन ऐसा आएगा कुछ ऐसी चीज है कि वो चीज उस पर। हमारा मसला क्या है मालूम, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। हम जो है ना नवाफिल किसे कहते, अगर हम किसी से पूछे नफिल किसे कहते, तो आमतौर पर आदमी खड़ा होकर कहता है नफिल उसे कहते हैं जिसके करने से सवाब मिलेगा, जिसके छोड़ने से गुनाह नहीं। ये कॉन्सेप्ट जो जहन में आया ये फिकही कॉन्सेप्ट है, ये एक कानूनी एक इस्तिलाह है। करे तो सवाब है, नहीं करे तो कोई गुनाह नहीं है। इसकी वजह से इस जहनियत की वजह से आदमी जो है ना आमा से दूर हो गया। नफिल क्या है, नफिल का मोहब्बत वाला जो तर्जुमा है ना वो अमल जिससे बंदा अल्लाह का कुर्ब और अल्लाह का ताल्लुक हासिल कर सके। ये जब सोच पैदा होती है ना ओ मुझे नहीं मिस करना है, क्या रोजाना कुरान पढ़ना जरूरी है क्या, रोजाना दुआ पढ़ना जरूरी है क्या, रोजाना तस्बीह पढ़ना जरूरी, नमाज पढ़े रोजाना, छोटा हो लेकिन रोजाना हो, इसी को कहते हैं सब्र। आदमी जम जाए इस पर, जम जाए अमल पर, जम जाए अमल पर, जम जाए। वो जब जमता है अमल पर उस अमल का रंग मिजाज पर आता है। एक हर अमल का एक रंग है, हर अमल का एक जो है ना उसकी एक सिफत है, क्वालिटी है। और इस्लाम में अमल अमल कराए अमल नहीं है, अमल तो इंतहा है, उसकी इंतहा उस अमल की क्वालिटी पैदा करना है। क्योंकि हम लोग यहां से निकलकर अमल के साथ नहीं जाएंगे, हम अपनी जॉब पे अपने घरों पे अपने दोस्तों के साथ नमाजी बनकर नहीं रहते, नमाज नमाज पढ़ते हुए जाएंगे नहीं। नमाज तो एक अमल है, सलाम पर खत्म हो गया, लेकिन नमाज की जो क्वालिटी है ना ये क्वालिटी लेकर हम जॉब पे जाएंगे, बिजनेस पे जाएंगे, दोस्तों के साथ जाएंगे, गरीबों के साथ मिलेंगे। अगर ये नमाज की क्वालिटी और सिफत हमारे अंदर पैदा हो गई ना, यही सिफत लोगों के इस्लाम में आने का जरिया बन जाएगी। ये है कॉन्सेप्ट इस्लाम का, अमल का ये है मकसद कि अमल करते करते अमल की खूबी और अमल की सिफत अपने अंदर पैदा कर लो और फिर तुम चलो मुआशरे के अंदर। अवमन कान मैतन फअहयैना वजअलना लहु नूरन यमशी बिही फिन्नास, उस अमल के नूर को लेकर चलो लोगों में जॉब पे, फिर देखो कि लोगों के कुलूब कैसे हिदायत के लिए पलटते। सहाबा को क्या सहाबा सोच, सहाबा की जरा तालीम उठाकर देखें, क्या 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 बेहतरीन बयान करते, क्या बेहतरीन लिखना। अब उस अमल की जो खूबियां और सिफात थे ना वो उनकी जिंदगियों में ऐसे थे, कुरान उनकी गवाही दे रहा है, उलाइका हुम सादिकून उलाइका हुम राशिदून उलाइका हुम मुमिनून हक्का, ये कुरान गवाही दे रहा है, ये हैं सच्चे, ये हैं फलाह वाले, ये हैं राशिद, ये हैं हकीकी ईमान वाले। अब उसके साथ जा रहे इधर उधर तो लोग देख रहे भी ये कौन लोग हैं, वो अमल की जो सिफत है ना वो देखने वाले को खींचती है। जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी ऐसी थी कि लोगों को खींचती थी, कशीदती आपकी, इसी तरह आपकी तालीमात और आपकी सुन्नतों में अल्लाह ने वो जाज़मियत रखी है, वो कशिश रखी है। पर हम सब फैले हुए
अल्लाह ने मुसलमानों को दुनिया में इसीलिए फैलाया दुनिया के मुख्तलिफ तबकों में मुख्तलिफ चीजों में। मुसलमान नमाज पढ़े, रोजा, रोजा कितनी बड़ी चीज देखे, रमजान मुबारक के अंदर कितने बेहतरीन आमाल अल्लाह ने हमें तौफीक दी। तो बहते दोस्तों अल्लाह ताला हम सबको कबूल करना और हम नियत करें इरादा करें कि इंशाअल्लाह हम अपने आप को जमाएंगे इंशाअल्लाह। सबर इसी का नाम है, हम अमलों को अमलों पर जमना और जमने के लिए बर्दाश्त करना। किस चीज पर बर्दाश्त करना? नफ्स को भारी जो लगता है, तबीयत पर जो गिरा होती है बात, उस पर उस जमने पर नूर पैदा होता है अमल का। वो नूर सबसे पहले दुनिया में अल्लाह दिल में डालते हैं, कब्र में अल्लाह फिर दोबारा डालते हैं, और फिर तीसरा हशर में वही नूर अल्लाह अमल का लाएंगे। अमल का नूर और जिस अमल को मुजाहदे के साथ बर्दाश्त के साथ किया उसका नूर, और उसी नूर के साए में वो कयामत के दिन हशर के मैदान में चलेगा, जिसको कुरान पाक में फरमाया कि يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان پر اسلام پر اعمال پر جمنے والا بنائے۔ یہی تقاضا اللہ کی طرف ہے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ کامیابی اسی میں ہے، جمے رہو اپنے آپ کو، گناہ اللہ کو ناراض کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو جماؤ، مجھے بچنا ہے۔ طبیعت چاہ رہی ہے، وہ چاہتی اس لیے کہ وہ بہت خوبصورت ہے۔ حرام جو ہے نا، کوئی حرام جو ہے نا، بالکل ان شیطان خلق مزینا، گناہ بہت خوبصورت ہے، زہر اچھا ہے، دیکھنے میں تو کھاتا نہیں انسان، ابھی بچتا ہے، نہیں مجھے بچنا، جمنا ہے، اس سے بچنا ہے، اپنے آپ کو جمانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔